बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अपने इस चैनल डेली एंटरटेनमेंट्स में आप सबको खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं मेरी तमाम बहनें और भाई अल्लाह पाक के करम से खैर आफियत से होंगे। आज की वीडियो में उन सब बहनों और भाइयों के लिए मैं एक नुस्खा लेकर आया हूं जो सर्द मौसम के बदलते ही नज़ला जुकाम जैसी बीमारी का शिकार हो जाते हैं और दिन रात खांस कर या फिर छींक कर तंग आ जाते हैं। तो आज का ये ज़बरदस्त नुस्खा मेरी सभी परेशान बहनों और भाइयों के लिए हाजिर है। और एक छोटी सी बात बताता चलूं कि अगर नज़ला जुकाम जैसी बीमारी पर काबू ना किया जाए तो इसकी वजह से अक्सर ही दिमागी कमजोरी या नज़र की कमजोरी की शिकायत का सामना करना पड़ जाता है। वो लोग जो नज़ला जुकाम और ज़्यादा बलगम बनने की वजह से पूरी सर्दियां परेशान रहते हैं, वो आज के इस नुस्खे को इस्तेमाल करके देखें। इंशाल्लाह इसके मुसलसल इस्तेमाल से नज़ला जुकाम और गले में बलगम से निजात मिल जाएगी और दिन रात तंग करने वाली खांसी छींकें भी बंद हो जाएगी और साथ ही नज़ला जुकाम की वजह से होने वाली दिमागी और नज़र की कमजोरी भी दूर होने लगेगी। नुस्खे के अज्जा और इसका मुकम्मल तरीका इस्तेमाल बताने से पहले आपसे गुजारिश है आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नीचे लगे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और साथ ही घंटी का बटन भी जरूर दबा दें। और अज्जा नोट कर लें। भुने हुए चने 500 ग्राम, चारों मगज 125 ग्राम, सौंफ 125 ग्राम, बादाम की गिरी 250 ग्राम और मिश्री 125 ग्राम। बनाने का तरीका और इस्तेमाल ये है। तमाम चीजें पंसार की शॉप से बराबर मिकदार में लेकर इन सब को ब्लेंडर करके सफूफ बना लीजिए और फिर इस सफूफ को किसी शीशे के जार या फिर प्लास्टिक के डब्बे में महफूज करके खुश्क और साफ जगह पर महफूज कर लें। अब आप इस बनाए हुए सफूफ का एक चाय का चमचा लेकर सुबह नाश्ते से 30 मिनट पहले गाजर के जूस के साथ इस्तेमाल करें और इसी तरह रात को खाने के तकरीबन 1 घंटे बाद इसका एक चमचा इस्तेमाल कर लीजिए। अगर आप शुगर के मरीज हैं तो फिर सफूफ बनाते वक्त मिश्री को स्किप कर दें और अगर आपके पास गाजर का जूस मौजूद ना हो तो फिर आप इस सफूफ को पानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको नज़ला जुकाम और बलगम से निजात मिल जाएगी। इस बनाए हुए सफूफ को आपने 90 दिन तक रोजाना इस्तेमाल करना है। इसके मुसलसल इस्तेमाल से आपकी दिमागी और नज़र की कमजोरी दूर हो जाएगी और साथ ही नज़ला जुकाम, खांसी, रेशा, बलगम सब इंशाल्लाह खत्म हो चुका होगा। तो दोस्तों, अगर आपको आज का ये जबरदस्त नुस्खा पसंद आया हो तो आप इसको अपने तमाम दोस्तों और रिश्तेदारों को बताइए। आप मेरी ये वीडियो लाइक और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अपनी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आपका और मेरा अल्लाह निगहबान।